I welcome you all in the next video tutorial of Quality Assurance. Dear all, in this video, we are going to cover a second topic of unit number 2, that is about the premises, design, construction, and the plant layout, maintenance, sanitation, environmental control, as well as the contamination control. So before starting, this is for educational purposes only. There is no commercialization involved. And please refer to certain rule, certain books, and regulation in case of any deviation. So let's start about the premises first. Premises, so what is... After watching this video, you will be able to know about the different type of premises, the design, the construction, the layout, the maintenance type, the sanitation, as well as the environmental and contamination control. So first of all, let's see the layout. As you can see, this is the layout of simple layout of pharmaceutical house. Ek industry ka layout hai. Ab industry mein jab bhi hum kaam karte hain, agar hum pharmaceutical industry ki baat kare, to hume finished product banana hai. Finished product kab banega? Jab koi incoming raw material aayega. और लास्ट में एक फिनिश प्रोडक्ट बनेगा. तो एज यू कैन सी, इनकमिंग ऑफ गुड, ये रॉ मटेरियल आया, और अगर हम इस साइकिल को इस तरह से रीड करें, यहां पे डिफरेंट प्रोसेसेस हुए और लास्ट में वो फिनिश प्रोडक्ट बनकर शिप हो गया और शिपिंग चली गई. बिल्कुल बीच में कुछ स्टेप्स होंगे प्रोसेसिंग के, उसमें कुछ ना कुछ पैरामीटर्स इन्वॉल्व किए जाते हैं, प्रोसेसेस होते हैं, उसमें अलग अलग इक्विपमेंट्स, अलग अलग मशीनरी रिक्वायर्ड है. लेट्स सी दैट. तो अराइवल ऑफ द गुड, सबसे पहले गुड्स आएगा, इनकमिंग ऑफ द गुड, देन रॉ मटेरियल्स इन पैकेजिंग एंड स्टोरेज सेक्शन इज देयर. उसके बाद वेइंग की जाएगी, बिल्कुल जो भी गुड्स आएंगे, प्रोसेसिंग होगा, प्रोसेसिंग प्लांट में, प्रोसेसिंग यूनिट के अंदर डिफरेंट डिफरेंट कॉम्पोनेंट्स हो सकते हैं, लाइक वॉशिंग सेक्शन, मशीन होंगी, इक्विपमेंट्स होंगे जो उस प्रोसेसिंग के दौरान यूज होंगे. मान लीजिए टेबलेट बन रही है, तो टेबलेट बनाने के लिए जो मशीन होगी, इक्विपमेंट्स होगी, वो वहां पे प्रोसेसिंग सेक्शन के दौरान होंगी. उसके बाद फिलिंग सेक्शन होगी, मान लो प्रोसेसिंग होगी, कोई सिरप बन रहा है, तो प्रोसेसिंग होने के बाद उसकी फिलिंग कर दी गई, इंजेक्टेबल्स बन रहे हैं या प्रिंटर्स बन रहे हैं, उसकी फिलिंग होगी, पैकेजिंग होगी, उसके बाद वो फिनिश प्रोडक्ट बनकर शिपिंग के लिए तैयार है. क्लियर? और डिफरेंट डिपार्टमेंट्स भी होते हैं, हमें पता है कि इन अ फार्मास्यूटिकल हाउस क्वालिटी कंट्रोल लेबोरेटरी एसेंशियल. तो यस, क्वालिटी कंट्रोल लैब है, ऑफिस होंगे, गॉइनिंग रूम. गॉइनिंग रूम क्या है? बेसिकली कुछ क्लोथ वगैरह को चेंज करने का, कुछ लेबोरेटरी जो वेयर्स हैं हमारे, उनके लिए स्पेशल रूम्स होंगे जहां पे वर्कर की एंट्रेंस होगी और कैंटीन कॉरिडोर होगा. अपार्ट फ्रॉम दिस, दिस अ डिफरेंट सेटअप ऑफ डिफरेंट यूटिलिटीज एंड सर्विसेज, वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम शुड बी देयर, एंड प्रॉपर एरिया फॉर द मूवमेंट शुड बी देयर. तो ये एक सिंपल लेआउट है, इसको सिंपल से समझिए. Arrival of goods है, incoming हुई, उसकी कुछ processing हुई और वो निकल गया after processing. Next, premises के बारे में देखते हैं, premises कैसे होने चाहिए. Premises में should be carefully maintained and it should be ensured that the repair and maintenance operation do not present any hazard to the quality of the goods. बिल्कुल पूरा maintain होना चाहिए हमारा भवन, इमारत जो है pharmaceutical house की. The layout and design of the premises must aim to minimize the risk and error and permit effective and clean maintenance in order to avoid cross contamination and maintenance. Bahut important hai, cross contamination ko nahi honi chahiye wahan pe, kyunki hamara jo premises hai uska nirman is tarah hona chahiye ki easily saaf ho jaye, usme dust wagera ke chance nahi hona chahiye, because we know ki cross contaminations ya fir contamination se hamara product kharab ho sakta hai. To premises should premises used for the manufacturing of finished product should be suitably designed and constructed to facilitate good sanitation. Bilkul, premises should be situated in an environment that when considered together with measure to protect the manufacturing processes present minimum risk of causing any contamination of materials and product. To premises mein har ek section alag hona chahiye taki kisi bhi tarah ki cross contamination na ho. Where dust is generated during sampling, mixing and other processing operation, measure should be taken to avoid cross contamination, facilitated cleaning. बिल्कुल सही बात है. Disinfectant होना जरूरी है हर एक रूम के लिए, अलग अलग पैरामीटर्स होते हैं. और देखते हैं कुछ एक पैरामीटर, इलेक्ट्रिकल सप्लाई, लाइटिंग, टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, वेंटिलेशन शुड बी एप्रोप्रिएट होना चाहिए. Premises should be designed and equipped so as to afford the maximum protection against the entry of insect. तो बिल्कुल भवन का निर्माण इस तरह होना चाहिए कि कोई भी इंसेक्ट, जो भी बर्ड्स, एनिमल्स है, उनकी एंट्री ना हो डायरेक्ट. नेक्स्ट देखते हैं कुछ एरियाज आपको याद रखने हैं इस टॉपिक में, जैसे कुछ एंसिलरी एरियाज हैं, स्टोरेज एरियाज हैं, वेइंग एरिया, प्रोडक्शन एरिया, क्वालिटी कंट्रोल. हमने सबसे पहले लेआउट इसीलिए देखा है, आपको लेआउट से एक अंदाजा हुआ होगा कि क्या क्या एरियाज होते हैं, नेसेसरी हैं फार्मास्यूटिकल हाउसेज में, और वही इसमें हम कवर करेंगे. तो पहले हमें प्रीमिसेस की बात की, अब एरियाज की बात करेंगे, जैसे एंसिलरी एरिया, स्टोरेज, वेइंग, प्रोडक्शन, क्वालिटी कंट्रोल. एंसिलरी एरियाज क्या है? तो रेस्ट एंड रिफ्रेशमेंट रूम शुड बी सेपरेट फ्रॉम मैन्युफैक्चरिंग यूनिट एंड कंट्रोल. तो कुछ एक एक्स्ट्रा रूम्स होंगे
रेस्ट रूम होंगे, रिफ्रेशमेंट रूट होंगे, जैसे मेरी कैंटीन होगी, तो एंसिलरी एरियाज में आ जाएंगे। एनिमल हाउसेज शुड बी वेल आइसोलेटेड फ्रॉम अदर एरियाज। अगर आरएनडी हो रही है लैब में, इन फार्मास्यूटिकल हाउस के अंदर, तो एनिमल हाउसेज सेपरेट होंगे। फैसिलिटीज फॉर चेंजिंग एंड स्टोरिंग क्लोथ, बिल्कुल वॉशिंग के लिए टॉयलेट फैसिलिटी शुड बी देयर, तो एंसिलरी एरियाज में आएंगे। एंड द मेंटेनेंस ऑफ वर्कशॉप शुड इफ पॉसिबल बी सेपरेटेड फ्रॉम प्रोडक्शन एरिया। Whenever parts and tools are stored in the production area, they should be kept in the room or local reserve for that use. तो एक अलग से specially areas mention किए जाएंगे, उसको ancillary area कहा गया है। Next, storage area very very important. And storage area should be of sufficient capacity to allow orderly storage of various categories of material products with proper separation segregation. तो storage areas very important. तो क्या क्या components आपको याद रखने हैं storage areas में? Storage area should be designed and or adapted to ensure good storage conditions. बिल्कुल And receiving and dispatch bays should be separated and protect materials and product from the weather. बिल्कुल ऐसा नहीं है कि आपके स्टोरेज एरिया में आपको वेदर कंडीशन अफेक्ट कर रही है तो आपका प्रोडक्ट खराब हो सकता है, तो मॉइस्चर को मेंटेन करना, वहां पे कंट्रोल करना बहुत जरूरी है। Where quarantine status is ensured by the storage. बिल्कुल अगर आपको लग रहा है आपका सामान इतने दिनों तक यहाँ पे पड़ेगा, क्वारंटाइन रखना है उस सामान को, तो उस क्वारंटाइन स्पेस होना चाहिए स्टोरेज एरिया के अंदर। There should normally be separate sampling area for starting material. बिल्कुल अगर requirement है storage area में तो अलग से area होना चाहिए। Segregation should be provided for the storage of rejected, recalled or returned material. Adequate space should be there. Highly active and radioactive materials के लिए या dangerous or narcotic substances के लिए there should be stored in safe and secure area. ऐसा नहीं है अगर कोई narcotic drugs है कोई भी उसको use कर ले तो उसके लिए एक अलग से प्रोसीजर होता है, किस तरह से उसको डबल लॉक एंड की में रखना है, उसका एक सेफ कस्टडी बनाई जाएगी। वेइंग एरिया की बात करें तो वेइंग बहुत जरूरी है किसी भी फार्मास्यूटिकल हाउस में, इसीलिए हमने सबसे पहले लेआउट देखा और लेआउट में स्टोरेज एरिया की बात की गई है और वेइंग की बात की गई है, इसलिए आपको याद रखना है वेइंग एरियाज, दीज आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एरियाज। तो वेइंग एरिया में आपको चीजों का ख्याल रखना है आपको, तो वेइंग एरियाज के अंदर सबसे पहले द वेइंग ऑफ द स्टार्टिंग मटेरियल्स एंड द एस्टिमेशन ऑफ यील्ड बाय वेइंग शुड बी कैरिड आउट इन सेपरेट वेइंग एरियाज Designed for that use, for example, with a provision for dust control. हर एक चीज वेइंग एरियाज के अंदर पूरा एक सिस्टम होगा, हम आगे देखेंगे कि किस तरह से डस्ट को कंट्रोल करना है, कंटेमिनेशन को कंट्रोल किया जा सकता है वेइंग एरियाज में। अब बात करते हैं प्रोडक्शन एरिया के, जहां पे मेन प्रोसेसिंग हमारा प्रोडक्शन का काम होगा। तो जनरल कैटेगरी प्रोडक्ट्स अदर देन द एंटीबायोटिक्स और द साइटोटॉक्सिक हार्मोन शुड बी मैन्युफैक्चर्ड इन सेपरेट मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज। हाईली पोटेंट सेंसिटिव और लाइफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म शुड बी produced in separate areas to avoid cross contamination. अगर आपका कोई microbiological product है, मान लीजिए आप vaccine या serum बना रहे हैं, तो उसके लिए अलग से criteria होते हैं, अलग से production areas की requirement रहती है, tablets के अलग से production requirements रहती हैं, injectable के लिए अलग से requirement रहेंगी, each and every doses form a different production requirements actually. Next is the premises should be designed to have logical flow of materials, well organized layout of the plant and machinery and ease of cleaning, both equipment and facility should be there. Real simple. Next point, depending upon the volumes of material being handled, adequate space should be provided to avoid mix-up. Bilkul production area mein adequate space hona chahiye taki kisi bhi tarah ki mixing na ho products ke andar. Production area should be effectively ventilated with HVAC system. Isse hum padhenge ki kis tarah se ek pharmaceutical industry mein ye HVAC system kya hai, uski kya kya requirements hai aur ye kis liye use hota hai. Next, production area should be regularly monitored during the production and known production period to ensure compliance with the design specifications. So next is the quality control. We know quality ko control karne ke liye we need testing. So regular testing should be there. So there are different quality control. As you can see, let's read this. So QC lab should be separate from production area, अलग होनी चाहिए. इसीलिए हमने layout में सबसे पहले देखा कि QC lab production area से अलग है. तो आपको ये याद रखना है point. तो QC lab is very very important. चलिए इसके components देखते हैं. Areas where biologicals, microbiological, radio isotope test methods are employed should be separate from each other. अगर किसी lab में radioactive material को test करना है, उसके लिए अलग से provisions होते हैं, अलग से rooms होंगे, अलग से requirement होगी, अलग से SOPs होंगे. QC lab should be designed to provide facilities for chemical analysis की facilities होनी चाहिए, instrumentation facility should be there, microbiological and the biological analysis testing should be there. ये सारी facilities required हैं. Storage for control sample, glassware, chemical, microbiological media books, documents should be there. A separate room or the area should be provided where highly sensitive instrument area handled to protect them from the electrical interference, vibration, contact or excessive moisture and other external factor. तो QC lab should be well ventilated, well equipped with different type of
कंटेमिनेशन को रोकने के लिए जितने भी हमारे सिस्टम्स हैं वो सारे क्यूसी लैब के अंदर होने चाहिए, आवश्यक है। नेक्स्ट देखते हैं ड्रेनेज डिस्पोजल की अगर बात करें तो एरियाज हमने कंप्लीट कर लिए, अब आते हैं ड्रेनेज एंड डिस्पोजल पर। इफ यू टॉक अबाउट ड्रेनेज, अगर ड्रेनेज की बात करें तो ड्रेनेज सिस्टम बहुत आवश्यक है किसी भी फार्मास्यूटिकल हाउस में, तो पोर्टेबल वाटर फैसिलिटी शुड बी देयर एंड पोर्टेबल वाटर शुड बी सप्लाइड अंडर कंटीन्यूअस प्रेशर इन अ प्लंबिंग सिस्टम फ्री ऑफ डिफेक्ट्स दैट कुड कंट्रीब्यूट कंटेमिनेशन टू एनी ऑफ द ड्रग प्रोडक्ट। पोर्टेबल वाटर होना चाहिए, प्लंबिंग सिस्टम में कोई भी डिफेक्ट नहीं होना चाहिए। वाटर नॉट मीटिंग सच स्टैंडर्ड ऑफ रेगुलेटरी गाइडलाइन शैल नॉट बी परमिटेड इन द पोर्टेबल वाटर सिस्टम, और उसको लिमिट करने के लिए अगर कोई भी वाटर में खराबी हो गई, पोर्टेबल वाटर आपने यूज नहीं किया तो उससे कंटेमिनेशन हो सकती है हमारे प्रोडक्ट में या फिनिश प्रोडक्ट में। ड्रेन शुड बी ऑफ एडुकेट साइज, बिल्कुल ड्रेनेज शुड बी कनेक्टेड डायरेक्टली टू द सीवरेज एंड इट शुड बी प्रोवाइडेड विद एयर ब्रेक एंड अदर मैकेनिकल डिवाइसेज टू प्रिवेंट बैक स्पॉयलेज। तो ये पूरा प्रॉपर सिस्टम होता है हमारा ड्रेनेज में। द ड्रेनेज सिस्टम इन मेंटेनेंस इन द मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज इज वेरी क्रिटिकल फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ क्लीनिंग एंड सैनिटेशन ऑफ द फैसिलिटीज, बिल्कुल होना चाहिए। A detailed SOP should be there for cleaning and sanitation of drains and their record should be maintained and reviewed periodically. तो बिल्कुल SOP हर एक चीज का mandatory है। अगर disposal of waste की बात करें तो जो भी waste होगा, contamination हो सकती है उस waste से, environment खराब हो सकती है, तो उसका proper disposal होना जरूरी है, आवश्यक है। तो sewage water, what waste and the biomedical waste in or form of building premises shall be disposed of in a safe and sanitary manner according to the laws. Very important. The disposal of sewage and the effluents from the manufacturing premises should be done in a conformity with the requirements of the Environment Pollution Board control. Uske anusari uska dispose of kiya jaye. All the biomedical waste shall be destroyed as per the provision of this act and rule, that is Biomedical Waste Handling Rules 1996. An additional precaution should be taken for the disposal of rejected drugs, materials and all the records of disposable should be maintained properly. और जितने भी हमारे dangerous, harmful और hardest materials हैं, उसको बिल्कुल as per rule और regulation जो भी बताए गए हैं उसी हिसाब से उसको dispose of करना है। अगर हम maintenance की बात करें किस तरह हम plant को maintain कर सकते हैं, तो any building, premises used in the manufacturing, processing and the packaging, storage of drugs shall be maintained in a good state of repair. अगर repair की जरूरत है तो उसको लगातार हमें repair करते रहना है। Cracks, holes in the wall, ceiling can provide access to rodents and insects. This will cause contamination. तो ये चांस हमें नहीं देना है, हमें पूरी बिल्डिंग को मेंटेन करना है। बिल्कुल जो रूफ है वो लीक प्रूफ होने चाहिए। डिटेरियोरेशन ऑफ द बिल्डिंग फैसिलिटीज प्रेजेंट पूर इमेज ऑफ फैसिलिटीज कैन अफेक्ट द पूर क्वालिटी। बिल्कुल अगर किसी भी तरह की बिल्डिंग में दरार है या डिटेरियोरेशन खराब हो रही है तो हमारा प्रोडक्ट खराब हो सकता है, कंटेमिनेशन हो सकती है। इसलिए हमें हर चीज को मेंटेन करना है, उसका डिटेल चेक लेना है कि वो हमारी चीज मेंटेन हो रही है। अगर सैनिटेशन की बात करें तो एनी बिल्डिंग प्रेमिसेस यूज्ड इन द मैन्युफैक्चरिंग, प्रोसेसिंग, पैकेजिंग और होल्डिंग ऑफ द शैल बी मेंटेन्ड इन ए क्लीन एंड सैनिटरी कंडीशन में उसको मेंटेन किया जाएगा। एंड ऑल द प्रेमिसेस शुड बी फ्री ऑफ रोडेंट, बर्ड्स, इंसेक्ट एक्सेट्रा, वो फ्री होना चाहिए। देयर शुड बी रिटन प्रोसीजर असाइनिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर सैनिटेशन एंड डिस्क्राइबिंग इन सफिशियंट डिटेल ऑफ द क्लीनिंग शेड्यूल। हर चीज के लिए, हर प्रोसेस के लिए एसओपीज है, तो क्लीनिंग के लिए भी एसओपीज होते हैं, सैनिटेशन के लिए भी एसओपीज होते हैं, वो फॉलो किए जाएंगे ताकि हमारी प्रोडक्ट की क्वालिटी को मेंटेन किया जा सके और उसमें किसी भी तरह की कंटेमिनेशन ना हो। एंड देयर शैल बी रिटन प्रोसीजर फॉर द यूज ऑफ सुटेबल रोडेंटिसाइड, इंसेक्टिसाइड और फ्यूमिगेंट एजेंट। अगर हम यूज कर रहे हैं तो उसका भी प्रोसीजर होगा कि कितना यूज करना, उसका जुडिशियस यूज हो, कहीं ऐसा ना हो उनको यूज करने से हमारी प्रोडक्ट की क्वालिटी पे फर्क पड़े। और जो भी चीजें हैं एक्ट के हिसाब से, जो भी एक्ट बने हैं इनके, उसके अकॉर्डिंग से हमें इनको यूज करना है, जितने भी इंसेक्टिसाइड्स हैं या पेस्टिसाइड्स हैं वो सब। तो सैनिटेशन प्रोसीजर को पूरा अडॉप्ट करना है ताकि हमारी प्रोडक्ट कंटेमिनेशन ना हो। तो प्रिवेंशन ऑफ द क्रॉस कंटेमिनेशन एंड बैक्टीरियल कंटेमिनेशन ड्यूरिंग प्रोडक्शन। बिल्कुल अगर प्रोडक्शन के दौरान हमारा कंटेमिनेशन हो सकती है, हम उसको बचाने के लिए देयर डिफरेंट मेथड्स हैं। तो कंटेमिनेशन ऑफ स्टार्टिंग मटेरियल और ऑफ ए प्रोडक्ट बाय अनदर मटेरियल मस्ट बी अवॉइडेड। तो क्रॉस कंटेमिनेशन नहीं होना चाहिए, इसलिए हमने देखा स्टार्टिंग में प्रोडक्शन हाउस में एडुकेट स्पेस होना चाहिए। क्रॉस कंटेमिनेशन शुड बी अवॉइडेड बाय टेकिंग एप्रोप्रिएट टेक्निकल और ऑर्गेनाइजेशनल मेजर। अब ये कैसे किए करेंगे, कैसे कंटेमिनेशन कंट्रोल करेंगे, देयर डिफरेंट प्रोविजन इंडस्ट्री, लाइक वी विल फोकस अपॉन थ्री एरियाज। बहुत से प्रोविजंस हैं लेकिन हम थ्री मेन कोर एरियाज पे फोकस करेंगे। क्लीन रूम का कंसेप्ट है, व्हाट इज क्लीन रूम, एचवीएसी का कंसेप्ट है और एयर लॉक सिस्टम है। तो सबसे पहले देखते हैं क्लीन रूम क्या चीज है। तो क्लीन रूम इज एन एनवायरमेंट इन विच सेवरल पैरामीटर्स लाइक कंटेमिनेशन, प्रेशराइजेशन, टेम्परेचर एंड ह्यूमिडिटी एंड पर्सनल असेट्स आर कंट्रोल्ड, मॉनिटर्ड एंड मेंटेन्ड। तो एक ऐसा रूम है जिसमें क्या हम टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी कंट्रोल कर सकते हैं, जो पर्सनल एक्सेस है उसको कंट्रोल कर सकते हैं,
कैसे, कुछ एक चीजों का प्रावधान इसके अंदर लगा के, जैसे हमने पहले डिस्कस कर चुके हैं कि हेपा फिल्टर क्या है, किस तरह से हम हेपा फिल्टर को यूज करते हैं इंडस्ट्री में कंटेमिनेशन को रोकने के लिए. तो बेसिकली क्लीन रूम इज एन एरिया इन विच क्वांटिटी साइज ऑफ एयर बोर्न पार्टिकल्स आर कंट्रोल्ड इन ऑर्डर टू लिमिट कंटेमिनेशन. तो बिल्कुल एयर के अंदर हमें पता होगा कि किस तरह का पार्टिकल साइज हम रोक रहे हैं, उसकी क्लासिफिकेशन बताई गई है. हाउ क्लीन कंटेमिनेशन और द क्लीन रूम कंटेमिनेशन इज मेजर्ड, उसको मेजर कैसे करेंगे किसी रूम के अंदर कितनी हवा स्वच्छ है, कितनी एयर कंटेमिनेशन फ्री है. तो इट इज मेड बाय अमाउंट ऑफ एयर बोर्न पार्टिकल प्रेजेंट विद इन अ क्यूबिक फुट ऑफ एयर. तो एयर का एक क्यूबिक फुट के अंदर हम मेजर करते हैं क्लीन एरिया की, ये रिक्वायरमेंट है. एंड दिस रूम कंटेमिनेशन इज मेजर्ड बाय द अमाउंट ऑफ एयर बोर्न पार्टिकल प्रेजेंट विद इन अ क्यूबिक फुट ऑफ एयर. एंड वी नो द पार्टिकल्स आर मेजर्ड इन माइक्रोन, सो माइक्रोन उसको मेजर करते हैं. वी नो अ माइक्रोन इज इक्वल टू, जो भी वैल्यूज लिखी है वो भी आपको याद रखना है ताकि हम उसको क्लियर कर पाए. नेक्स्ट, क्लीन रूम आर क्लासिफाइड, उसकी क्लासिफिकेशन की गई है. शेड्यूल एम में अलग से क्लासिफिकेशन है, WHO 2002 में अलग से क्लासिफिकेशन है, यूरोपियन गाइडलाइंस GMP की उसमें अलग से क्लासिफिकेशन है. आपको दो क्लासिफिकेशन आपने इस स्टेज पे याद रखनी है, शेड्यूल एम वाली और WHO क्लासिफिकेशन याद रखें, USFDA भी याद रखनी है बिकॉज GPAT में क्वेश्चन आता है USFDA क्लासिफिकेशन से. तो शेड्यूल एम के अनुसार क्लीन रूम को किस तरह से क्लासिफाई किया गया, ग्रेड ABCD सिंपल. और USFDA ने किस तरह से क्लासिफाई किया है क्लीन रूम को, क्लास वन एरिया, क्लास टेन, क्लास हंड्रेड, 1000, 10000 एक्सेट्रा. WHO 2002 के अनुसार ग्रेड ABCD सिंपल. तो इस तरह से आप याद रखिए क्लीन रूम की डेफिनेशन. तो एक जिस तरह से ग्रेड ABCD शेड्यूल एम के बारे में है, शेड्यूल एम हमने देखा, ABCD के बारे में बात कर रहा है. तो उसमें एट रेस्ट और ऑपरेशन, जब रूम में कुछ नहीं होगा रेस्ट होगा, और जब ऑपरेशन मतलब कोई ना कोई काम चल रहा होगा, तो उसमें पार्टिकल साइज मतलब मैक्सिमम नंबर ऑफ द परमिटेड पार्टिकल्स पर क्यूबिक मीटर इक्वल टू और अबव कितने परमिटेड है, अगर इससे ज्यादा होंगे तो मतलब कंटेमिनेशन के चांसेस ज्यादा है. तो ग्रेड ए में जो पार्टिकल साइज दे रखा है दैट इज अप टू 0.5 माइक्रोमीटर, तो इसके कितने हो सकते हैं नंबर ऑफ मैक्सिमम परमिटेड पार्टिकल्स, 3520. वैसे ही आपको जो 5 माइक्रोमीटर है, जो ये पार्टिकल साइज कितने हो सकते हैं मैक्सिमम नंबर, 29. इस तरह से आपको इस टेबल को भी याद करना है. अब ये अगर USFDA की बात करें क्लास के हिसाब से 100,000, 10,000 या 1 लाख एरिया के बारे में, तो इसमें भी 0.5 माइक्रोन और 5 माइक्रोन साइज जो कि पार्टिकुलेट मैटर का है वो बताया गया है, और पर क्यूबिक फिट और मीटर स्क्वायर मीटर क्यूब के बारे में भी, मीटर क्यूब के बारे में बताया गया है कितना इसमें हो सकता है, ये भी आपको एक टेबल याद करना है. तो ये दो टेबल आपको याद रखने हैं क्लीन एरिया से संबंधित हैं, ये USFDA वाला आप याद रखें और शेड्यूल एम. अब दूसरा देखते हैं कंट्रोल इंस्टॉलेशन एरिया, किस तरह से कंट्रोल कर सकते हैं. तो एनवायरमेंटल कंट्रोल किस तरह से होगा, जैसे हमने देखा कि ग्रेड में डिवाइड किया गया है, अगर हम शेड्यूल एम की बात करें तो उसमें डिवाइड किया गया है ग्रेड ABCD. अब ये ग्रेड ABCD किस तरह से डिफाइंड है, जिस तरह से ऑपरेशन प्रोसीजर होता है, जैसे कि ग्रेड ए में ज्यादातर जो फार्मास्यूटिकल हाउस है उसमें एसेप्टिक प्रिपरेशन की जाती है जो कि बहुत ज्यादा सेंसिटिव है, तो इसमें बहुत ज्यादा ध्यान रखने की जरूरत है, कंटेमिनेशन के चांसेस उसमें ज्यादा है. बी में बैकग्राउंड रूम्स कंडीशन फॉर अचीविंग रिक्वायरिंग ग्रेड ए है, सी में प्रिपरेशन ऑफ सॉल्यूशन टू बी फिल्टर्ड, और ग्रेड डी में हैंडलिंग ऑफ कंपोनेंट आफ्टर वॉशिंग के बारे में बताया गया. तो मतलब जिस तरह से ऑपरेटिंग प्रोसीजर है उस तरह से ग्रेड में उसको डिवाइड कर दिया गया रूम्स को. बिल्कुल, तो ये टेबल आप याद रखें, एयर बोर्न पार्टिकल क्लासिफिकेशन फॉर द मैन्युफैक्चरिंग स्टराइल एरिया. तो इसके अंदर ए बी सी इसके कंपोनेंट्स है, ए बी ए सी ए डी ए. तो मैक्सिमम नंबर ऑफ परमिटेड पार्टिकल्स हमने देख लिया 0.5 माइक्रोन और 5 माइक्रोन वाले आपको याद रखना है कितने परमिटेड है, इससे ज्यादा होंगे तो दिक्कत हो सकती है. तो कंट्रोल फिर से आपने याद रखना है कि कंट्रोल किस तरह से करना है, हर एक चीज को प्रॉपरली मेंटेन करना है. जैसे कुछ एक पॉइंट्स पढ़ते हैं, फॉर प्रोडक्शन विच आर फिल्ड एसेप्टिकली द फिलिंग रूम शैल मेट ग्रेड बी कंडीशन एट रेस्ट. तो जहां पे भी एसेप्टिक प्रोडक्ट की बात होगी, जैसे प्रिंटर प्रोडक्ट है, तो वहां पे ग्रेड बी की कंडीशन को मेट किया जाएगा. वैसे ही बताया गया था, फिलिंग ऑपरेशन शैल टेक प्लेस अंडर ग्रेड ए कंडीशन विच शैल बी डेमोन्स्ट्रेटेड अंडर द वर्किंग ऑफ सिमुलेटेड कंडीशन which shall be achieved by providing laminar air flow or HEPA filter.
बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है, हम आगे देखेंगे, लेमिनार एयर फ्लो हेपा फिल्टर बहुत जरूरी होते हैं किसी फार्मास्यूटिकल हाउस के अंदर, तो वो होना आवश्यक है। अगर हम बात करें मैन्युफैक्चरिंग कंपोनेंट प्रिपरेशन एरिया शैल मीट ग्रेड सी, तो जहां पे मैन्युफैक्चरिंग हो रही है वहां पे ग्रेड सी की कंडीशन मेट होनी चाहिए। आई होप दिस इज क्लियर। तो ग्रेड सी है क्या, ये वाली कंडीशन मेट होनी चाहिए वहां पे। अब देखते हैं बिल्कुल लेमिनार एयर फ्लो की बात करें, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दो तरह का है, ये हम बिल्कुल अच्छे से कर चुके हैं। तो किस तरह से हम एयर के फ्लो को मेंटेन कर उसमें हेपा फिल्टर यूज करते हैं और किस तरह से हम एयर को प्यूरिफाई करके ही अपने एक रूम के अंदर स्टरलाइजेशन कंडीशन या कंटेमिनेशन को कंट्रोल कर सकते हैं, तो हम एयर को भी स्टरलाइज कर सकते हैं यूजिंग हेपा फिल्टर। दो तरह के हैं, लेमिनार और वर्टिकल, ये दो आपको याद रखने स्टेज पे। नेक्स्ट, WHO एयर क्लासिफिकेशन सिस्टम फॉर मैन्युफैक्चरर स्टाइल प्रोडक्ट्स, ये भी हमने देख लिया, ABCD, ये फिर से मैंने इसलिए डाला ताकि आपको याद रहे कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अब HVAC सिस्टम की बात की गई थी, ये होता क्या है, इट स्टैंड फॉर हीटिंग वेंटिलेशन एंड एयर कंडीशनिंग सिस्टम। अब एयर कंडीशन कहां जरूरी है, जहां पे भी नॉन स्टरलाइज फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स होंगे या कोई पेरेंटल प्रोडक्ट है, एयर कंडीशनिंग वहां पे मैंडेटरी है किसी भी फार्मास्यूटिकल हाउस में, ताकि ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर कंडीशन वहां पे मेंटेन रहे। तो इट प्ले एन इंपॉर्टेंट रोल इंश्योरिंग द मैन्युफैक्चरिंग ऑफ क्वालिटी फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स। अ वेल डिजाइंड HVAC सिस्टम विल ऑल्सो प्रोवाइड कंफर्टेबल कंडीशन फॉर ऑपरेटर्स ऑल्सो। HVAC system design influences an architectural layout with regard to items such as airlock positions, doorways and lobbies. तो हर जगह पे HVAC system होता है ताकि पूरा constant temperature रहे उस pharmaceutical house के अंदर। The architectural components having an effect on room pressure. अब room के pressure की बात की गई है, तो pharmaceutical house में एक room का pressure के बहुत बड़े मायने हैं। अब एक रूम का pressure अगर गड़बड़ हो गया तो उसकी वजह से हमारा product खराब हो सकता है, इसलिए हम different GMP गाइडलाइंस को फॉलो करते हैं ताकि हमारा रूम का प्रेशर भी मेंटेन रहे। रूम के अंदर प्रेशर किसका मेंटेन रहेगा, एयर का, मतलब रूम के अंदर जो एयर है वो हमें पता होनी चाहिए कि उसका एयर का प्रेशर कितना है, ताकि हमारी कंटेमिनेशन ना हो किसी भी फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट की। अगर गुड मैन्युफैक्चरिंग एनवायरमेंट की बात करें तो प्रोडक्ट प्रोडक्शन, बिल्कुल प्रोडक्ट की प्रोडक्शन के बारे में बात की गई है, पर्सनल प्रोडक्शन और एनवायरमेंट प्रोडक्शन के बारे में बात की, और सब में एक ही सिस्टम होगा कि हमें कंटेमिनेशन को रोकना है। इसका एम क्या है, जीएमपी मैन्युफैक्चरिंग एनवायरमेंट का एम क्या है, कंटेमिनेशन को रोकना। अगर प्रोडक्ट प्रोटेक्शन की बात करें तो प्रोडक्ट एंड स्टाफ प्रोटेक्ट फ्रॉम कंटेमिनेशन, क्रॉस कंटेमिनेशन से रोकना है, कैसे करेंगे, ह्यूमिडिटी टेम्परेचर कंट्रोल करके एक सिस्टम्स हैं। उसी तरह से पर्सनल प्रोटेक्शन में डिफरेंट प्रिवेंट कॉन्टेक्ट विद डस्ट, प्रिवेंट कॉन्टेक्ट विद फ्यूम्स, क्योंकि जो लोग, जो कर्मचारी, जो एम्प्लॉय वहां पे काम कर रहा है उसका ध्यान भी हमें रखना है, तो उसके लिए प्रॉपर गैजेट्स हों, उसके ग्लव्स, मास्क, हर एक चीज को हमें कंट्रोल एनवायरमेंट में करना है ताकि कंटेमिनेशन उस इंसान को भी ना हो। और एनवायरमेंट के प्रति हमारा दायित्व है, वो तो हमें निभाना ही है, तो एनवायरमेंट को भी प्रॉपर प्रोटेक्ट करने के लिए डिफरेंट सीवेज सिस्टम है, ट्रीटमेंट प्लांट्स हैं, वो इंपॉर्टेंट है। अगर हम एयर लॉक, अब ये तीन सिस्टम आपको बोला गया था कि हमने तीन सिस्टम करने हैं, अगर आपको याद हो, मैं थोड़ा सा बैक में आपको दिखाने की कोशिश करता हूं। ये तीन सिस्टम पे आपको फोकस करना है कंटेमिनेशन कंट्रोल। क्लीन रूम, आपने देख लिया कि किस तरह से क्लीन रूम में अलग अलग स्टैंडर्ड्स दिए हैं WHO ने GMP में। HVAC रूम, बिल्कुल वेंटिलेशन हीटिंग एयर कंडीशनिंग सिस्टम होगा। और एयर लॉक सिस्टम, तो अब एयर लॉक पे आते हैं, ये एयर लॉक सिस्टम क्या है, मतलब क्या हम एयर को लॉक कर सकते हैं, किस लिए करेंगे, प्रेशर मेंटेन करने के लिए, किसका, एयर का, कहां पे, किसी भी रूम में। एंड एयर लॉक इज एन ट्रांजिशनल स्पेस, अब एयर लॉक है क्या, इट इज एन ट्रांजिशनल स्पेस दैट टिपिकली हैज टू डोर्स इन सीरीज, दो डोर होंगे सीरीज में, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, टू सेपरेट कंट्रोल एनवायरमेंट सच एज क्लीन रूम, लैब, ऑपरेटिंग रूम और आइसोलेशन रूम फ्रॉम ए कॉरिडोर और वाइस वर्सा। मान लीजिए कॉरिडोर है, यहां पे एयर का प्रेशर अलग होगा, यहां पे आपका प्रोडक्ट बन रहा है, तो हो सकता है कि इस एयर, ये जो कॉरिडोर की एयर है, आपके प्रोडक्ट को खराब कर सकती है, तो आपको एक रूम बनाना पड़ेगा जहां पे आपको एयर लॉक करना पड़ेगा, उसको बोला गया है एयर लॉक सिस्टम। तो ये तीन तरह का, कैस्केड एयर लॉक, बबल एयर लॉक एंड सिंक एयर लॉक। तो एक बार पढ़ते हैं कैस्केड एयर लॉक क्या है। सबसे पहले, दीज एयर लॉक आर वेरी कॉमन हैविंग हाई प्रेशर ऑन वन साइड एंड लोअर प्रेशर ऑन अदर साइड। बिल्कुल, यहां पर अगर प्रेशर की बात करें, मान लीजिए कोर एरिया है, यहां पे 30 पास्कल का प्रेशर है, और जैसे ही हम एयर लॉक में गए, ये एयर लॉक का स्पेस है, इसमें प्रेशर कम हो गया, कॉरिडोर में गए, प्रेशर और कम हो गया, मतलब ये हाई प्रेशर को कंट्रोल करके एयर लॉक पे आ रहा है, मतलब एक लो प्रेशर मेंटेन कर रहा है। उसके बाद एयर का फ्लो आप देख रहे हैं, यहां से
कोर एरिया से आगे निकलेगा, एयरलॉक पे जाएगा और फिर ये कॉरिडोर की तरफ जा रहा है। इस एरिया इस बात पे इस स्टेज पे एक चीज याद रखें कि एयर कैसे फ्लो करती है, हाई एरिया हाई प्रेशर से लो प्रेशर पे फ्लो करती है। चलिए देखते हैं अभी इसमें हाई प्रेशर लो प्रेशर की बात की क्या की गई है। दिस एयर लो वेरी कॉमन हैविंग हाई प्रेशर ऑन वन साइड एंड लोअर प्रेशर ऑन अदर साइड। एक जगह हाई प्रेशर है एक जगह लो, बिल्कुल सही है। इन दिस सिस्टम पॉजिटिव एयर फ्लो फ्रॉम द हाई प्रेशर दैट इज द हाई इंटरनल जोन टू द एयर लॉक, ये एक हाई इंटरनल जोन है, उसके बाद एयर लॉक एंड फ्रॉम द एयर लॉक टू द लोअर प्रेशर ग्रेड एरिया। बिल्कुल एयर लॉक के बाद कॉरिडोर पे ये लो प्रेशर पे बात की गई है। दिस विल प्रिवेंट एंट्री ऑफ डस्ट एंड कंटेमिनेशन। मान लीजिए आप कॉरिडोर में है और यहां पर आपका कोई प्रोडक्ट बन रहा है, कोर एरिया में आपने जाना है, तो जैसे ही आप कॉरिडोर से जाएंगे कहां पर कोर एरिया में, तो बीच में एक एयर लॉकिंग सिस्टम किया गया है। आपने डिस्कस किया कि एयर कैसे फ्लो करेगी, हाई प्रेशर से लो प्रेशर पे करेगी, तो आपने आप कॉरिडोर पे थे, आपने जैसे ही डोर ओपन किया आप चले गए एक लॉकिंग सिस्टम में। अब जो भी कॉरिडोर की एयर थी वो इस जगह पर इस कंपार्टमेंट पे नहीं आएगी बिकॉज यहां पर एयर का प्रेशर कम है और आपने जानबूझकर एक लॉकिंग सिस्टम तैयार किया है जहां पे आपने एयर का प्रेशर ज्यादा दिया है कॉरिडोर से। इसलिए जो कॉरिडोर की कंटेमिनेशन है, जो एयर है मान लीजिए वो कंटेमिनेटेड है, वो यहां पे नहीं जाएगी और उसके बाद आप एयर लॉकिंग सिस्टम में चले गए और यहां की कंटेमिनेटेड एयर है मान लीजिए या यहां की जो एयर है वो कोर एरिया में नहीं जाएगी बिकॉज यहां पर भी कंडीशन क्या है, प्रेशर इधर कम है इधर ज्यादा है, तो एयर कहां से ट्रेवल करेगी, कैसे फ्लो करेगी, हाई टू लो प्रेशर सिंपली। तो दिस इज द कैस्केड। सेकंड वन इज द बबल टाइप। दिस टाइप ऑफ एयर फ्लो एयर लॉक हैविंग हाई प्रेशर इनसाइड द एयर लॉक, एयर लॉक के अंदर हाई प्रेशर रहेगा एंड लोअर प्रेशर बोथ आउटसाइड और बाहर दोनों जगह पर लोअर प्रेशर रहेगा। और मान लीजिए फिर से हमने कॉरिडोर पे है और कॉरिडोर से हमने मूव करना है कोर एरिया में, तो जैसे ही आप कॉरिडोर पे देखिए प्रेशर कितना है 15 पास्कल, तो जैसे ही आप अंदर जाओगे लॉक एरिया में एयर नहीं जाएगी बिकॉज एयर फ्लो करेगी हाई टू लो, क्लियर है। और आप मान लीजिए आप कोर एरिया में काम कर रहे हैं और आपने जाना है किधर, एयर लॉक पे, तो कोर एरिया की एयर भी नहीं जाने वाली है एयर लॉक पे बिकॉज प्रेशर कौन सा है, हाई टू लो। तो एयर का फ्लो कैसा होगा, आपको एयर लॉक का 30 पास्कल जो है यहां पर, यहां से एयर का फ्लो इस तरफ दिखाया गया है और यहां पर भी हाई टू लो मतलब 30 हाई है 15 कम है, एयर फ्लो इस तरफ बताया गया है। तो कंटेमिनेशन नहीं होगी कोर एरिया में बिकॉज जब भी आप कोर एरिया में जाएंगे कॉरिडोर से तो कॉरिडोर की जो एयर है वो डायरेक्टली कोर एरिया में नहीं जाएगी क्योंकि आपने एक ऐसा लॉक सिस्टम तैयार किया है जिससे आप बबल की तरह, ये बबल लॉक बताया गया है। सेकंड है सिंक लॉक, इसमें एयर लॉक हैविंग लोअर प्रेशर इनसाइड द एयर लॉक एंड हायर प्रेशर ऑन बोथ साइड ऑफ एयर लॉक। अब यहां पे सिचुएशन थोड़ी सी अलग है, इसमें एयर लॉक के अंदर प्रेशर कम है और कोर एरिया या फिर कॉरिडोर के अंदर प्रेशर ज्यादा है, तो ये किस तरह से काम करेगा, आपने देखा हाई टू लोअर मतलब कोर एरिया प्रेशर ज्यादा है तो यहां से एयर जाएगी, कॉरिडोर के अंदर भी प्रेशर ज्यादा है तो यहां पे एयर चले जाएगी एयर लॉकिंग सिस्टम में और इस तरह से कंटेमिनेशन को अवॉइड किया जा सकता है। देखिए दोबारा से देखिए बबल एयर लॉक पे, यहां पर एयर आपने कॉरिडोर से जाना है कोर एरिया में तो बीच में आपने एक लॉकिंग सिस्टम कर दिया एयर लॉक सिस्टम, तो यहां पर प्रेशर ज्यादा है तो ये वाली एयर जाएगी कोर एरिया में और यही वाली एयर जो कि 30 पास्कल है यही जाएगी कॉरिडोर के अंदर क्योंकि एयर फ्लो करती है हाई प्रेशर टू लोअर प्रेशर पे। तो मान लीजिए आपने कोर एरिया में काम किया, यहां का डोर ओपन किया, तो क्या होगा, जो एयर लॉक वाली एयर है वही जाएगी कोर एरिया में, मतलब कॉरिडोर वाली एयर नहीं जा सकती क्योंकि यहां पर एयर का प्रेशर ज्यादा है, क्लियर। तो बबल में यहां पर प्रेशर ज्यादा रहेगा और दोनों साइड कोर एरिया या कॉरिडोर में प्रेशर कम रहेगा, मतलब एयर लॉक की ही एयर कोर एरिया में और कॉरिडोर में जाने वाली है। और अगर सिंक एयर लॉक की बात करें तो यहां पर प्रेशर कम है, मतलब जैसे आपने कॉरिडोर से एंटर करना है कोर एरिया में तो क्या होगा, क्या कॉरिडोर की एयर कोर एरिया में पहुंच सकती है, एज यू कैन सी नहीं पहुंचेगी क्योंकि कॉरिडोर के अंदर आप देख रहे हैं 30 पास्कल है, अब यहां पर 10 पास्कल है। अब देखिए अब हमने देखा हाई टू लो एयर पे जाएगा तो जैसे ही आप ये कॉरिडोर का डोर ओपन करेंगे कॉरिडोर से आपने मूव किया, यहां पर कितना है, बिल्कुल यहां पर एयर लॉक सिस्टम है तो एयर पास करेगी 30 to 15, एयर फ्लो इस तरफ रहेगा लेकिन क्योंकि यहां पे एयर लॉक है तो वो कोर एरिया की तरफ नहीं जाएगी, वहां पर लॉकिंग सिस्टम ऑलरेडी है। और अगर आप कोर एरिया को ओपन करते हैं तो इस केस में भी क्या होगा,
यहां पर प्रेशर ज्यादा है एयर का, तो जो एयर मूव करेगी वो इस फ्लो में करेगी और वो कॉरिडोर में डायरेक्ट नहीं जाएगी। और आपने ध्यान रखना है कि दोनों डोर हम एक, आपने ध्यान रखना है इस कंडीशन में हम दोनों डोर जो है एक साथ ओपन नहीं करेंगे। तो सिंपल सा फंडा है एयर लॉक को समझने के लिए, आप सिंपली याद रखें ये एक लॉकिंग सिस्टम है, ये एक स्पेस है, इस तरह का एक स्पेस है जो कि एक एरिया और दूसरे एरिया के बीच में हमने बनाया हुआ है ताकि इस एरिया की एयर कंटेमिनेट ना करे हमारी जो प्रोडक्ट बन रहा है उस एरिया की, या जो प्रोडक्ट में काम हो रहा है उसकी एयर ना चली जाए दूसरी जगह पर। तो एक लॉकिंग सिस्टम है जहां पर आपने उसको कंट्रोल करना। अब इस सिस्टम में क्या किया गया है इसको इस तरह से समझिए, एक लॉकिंग सिस्टम है जहां पर आप कोई भी खड़ा हुआ है। अब कैस्केड एयर की बात करें, यहां पर प्रेशर ज्यादा है, हमने देखा एयर फ्लो करेगी हाई प्रेशर टू लो प्रेशर, तो यहां पर प्रेशर ज्यादा है कहां पर, कोर एरिया में, इस कंडीशन में कैस्केड के अंदर, तो जो एयर है वो हाई एरिया से लो में चली जाएगी। क्लियर? आपने कोर एरिया का डोर ओपन जैसे ही करेंगे, आपने काम किया मैन्युफैक्चरिंग का, डोर ओपन किया तो क्या होगा, जो भी एयर है वो एयर लॉक में चली जाएगी, वो कॉरिडोर में डायरेक्ट नहीं जाएगी। मतलब यहां पर आपने काम किया वो क्या करेगी, एयर यहां पे चली गई और जो कॉरिडोर में है वहां पे नहीं जाएगी क्योंकि वहां पे एयर लॉकिंग सिस्टम। उसके बाद क्या होगा, मान लीजिए आपने कॉरिडोर से मूव करना है कोर एरिया में, जैसे ही आप डोर ओपन करोगे कॉरिडोर से आप एंटर करने की कोशिश करोगे, मान लीजिए कॉरिडोर है, आपने डोर ओपन किया और यहां पे आप एंटर होगे एयर लॉकिंग सिस्टम में। अब एयर लॉकिंग सिस्टम में क्या है, प्रेशर ज्यादा है, तो जैसे ही आप डोर ओपन करोगे क्या होगा, जो एयर लॉक की एयर है वो बाहर कॉरिडोर में आएगी, कॉरिडोर की एयर नहीं जाने वाली है अंदर, मतलब कंटेमिनेशन नहीं होगी। सिंपली बबल में क्या होगा, अब एयर लॉक का प्रेशर ज्यादा है, दोनों साइड कम है, तो जब भी कोई भी दरवाजा ओपन होगा या कोई भी डोर ओपन होगा या कोर एरिया ओपन करोगे या कॉरिडोर ओपन होगा तो क्या होगा, इन दोनों की क्रॉस कंटेमिनेशन नहीं होगी, बिकॉज क्रॉस कंटेमिनेशन से बचा सकता है एयर लॉकिंग सिस्टम, बिकॉज एयर लॉक की एयर ही अब कोर एरिया में जाएगी या फिर कॉरिडोर में जाएगी, मतलब कॉरिडोर की जो कंटेमिनेटेड एयर है या जो भी एयर है वो डायरेक्टली कोर एरिया में नहीं जाएगी। यहां पर भी जो कॉरिडोर की एयर है वो डायरेक्टली कॉरिडोर में नहीं जाएगी बिकॉज यहां पर आपने एयर लॉकिंग सिस्टम किया है, कॉरिडोर की एयर कहां पर जाएगी, यहां पर एयर लॉकिंग में। क्लियर? और यहां पर कोर एरिया की कहां पर जाएगी, फिर से एयर लॉकिंग में। ये हमने क्यों पढ़ा, लॉकिंग सिस्टम क्रॉस कंटेमिनेशन को बचा रहा है, एक एरिया से दूसरे एरिया को प्रिवेंट करने के लिए एक लॉकिंग सिस्टम है जिसको एयर लॉक बोला गया। आई होप दिस इज क्लियर। तो इस तरह से आपने ये टॉपिक याद करना है, ये हमने पूरा कंप्लीट कर लिया। एक बार मैं आपको स्टार्टिंग से दिखाता हूं, दिस इज द प्रीमिसेस, डिजाइन, कंस्ट्रक्शन, मेंटेनेंस, सैनिटेशन, एनवायरमेंटल कंट्रोल और कंट्रोल ऑफ कंटेमिनेशन। तो सबसे पहले प्रीमिसेस देखा आपने, लेआउट याद करना है, इनपुट आया, आउटपुट गया, बीच में कई स्टेप्स होंगे, कई प्रोसेसिंग यूनिट्स होंगे, फिलिंग सेक्शन होगा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो प्रीमिसेस में हमने देख लिया क्या क्या कंडीशंस होनी चाहिए, उसके बाद आपने एरिया याद रखने हैं, एंसिलरी स्टोरेज वेइंग प्रोडक्शन क्वालिटी कंट्रोल का, एंसिलरी एरियाज जो होते हैं रिफ्रेशमेंट रूम्स वगैरह, रेस्ट रूम्स आ जाएंगे, क्लोथ चेंजिंग रूम आ जाएंगे, एनिमल हाउसेस आ जाएंगे, स्टोरेज एरिया आपको पता ही है, जितने भी ड्रग्स हैं उसको प्रॉपरली स्टोर करना है, वेइंग एरियाज अलग से होते हैं, प्रोडक्शन जहां पर मेन काम होगा उसको प्रोडक्शन एरिया कहा गया, क्वालिटी कंट्रोल ऑफ कोर्स टेस्टिंग होगी तो उसकी मेंटेनेंस होना जरूरी है, किसी भी फार्मास्यूटिकल हाउस में ड्रेनेज डिस्पोजेबल सिस्टम होना जरूरी है ताकि डिस्पोज जो वेस्ट है उसको ठीक से किया जाए ताकि एनवायरमेंट को कम से कम लॉस हो। नेक्स्ट वन, मेंटेनेंस होनी चाहिए पूरी बिल्डिंग की, सैनिटेशन फैसिलिटीज होनी चाहिए, पर्सनल की भी, एनवायरमेंट की भी, एनवायरमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए भी पर्सनल की सैनिटेशन और ये इंडस्ट्री की सैनिटेशन होना जरूरी है। उसके बाद कंटेमिनेशन कंट्रोल में आपने तीन चीजें याद रखनी है, क्लीन रूम, एचवीसी सिस्टम एंड एयर लॉक। तो क्लीन रूम का कंसेप्ट क्या है हमने देख लिया, WHO के हिसाब से आपने क्लासिफिकेशन याद रखनी है, शेड्यूल M के हिसाब से, USFDA के हिसाब से, तो ये दो टेबल्स अब बहुत इंपॉर्टेंट है आपको याद रखने हैं। उसके बाद सेकेंड कंसेप्ट आया लेमिनार एयर फ्लो का डायग्राम, आपने इसमें याद रखना है, हेपा फिल्टर्स यूज होते हैं इंडस्ट्री में हर जगह पर, एचवीएसी सिस्टम में दैट इज हीटिंग वेंटिलेशन एयर कंडीशनिंग सिस्टम होता है ताकि पूरा प्रॉपर एनवायरनमेंट के अंदर जो भी प्लांट के अंदर एनवायरनमेंट को कंट्रोल किया जा सके, टेम्परेचर ह्यूमिडिटी कंडीशंस को कंट्रोल किया जा सके। टाइप्स ऑफ एयर लॉक में तीन तरह का है, कैस्केड, बबल एंड सिंक। आई थिंक दिस इज क्लियर। तो थैंक यू ऑल फॉर वैल्युएबल टाइम, इन द लास्ट आई एक्नॉलेज ऑल द सोर्सेज,